हेलो एस्पिरेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एचपी एजुकेशनल हब। तो गाइस, मैं आज आपको बताऊंगा कि अगर आपका टाइपिंग टेस्ट 10 दिन बाद है या 15 दिन बाद है, दैट इज़ कि आपका टेस्ट अगर अगस्त मंथ में है या सितंबर मंथ में है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है। कम से कम टाइम में आप अच्छे से आप खुद को कैसे प्रिपेयर कर पाओगे। अगर आपके पास 2 हफ्ते बचते हैं या 10 दिन बचते हैं, तो आप कैसे अपने आप को एक बेटर कैंडिडेट के रूप में अपनी परफॉर्मेंस कैसे इंक्रीज़ कर पाते हो। तो मैं इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि आप कैसे कम से कम समय में अच्छी तैयारी कर सकते हो और अपना बेस्ट दे सकते हो जाके टाइपिंग टेस्ट के दिन। तो गाइस, सबसे पहला स्टेप ये है कि आप टेलीग्राम चैनल पे या यूट्यूब पे या सोशल मीडिया पे कहीं पे भी आपको डेली के डेली अपडेट मिलते रहेंगे कि जितनी भी शिफ्ट होती है उनके क्वेश्चन पेपर। मैं आपको यही कहना चाहूँगा, जहाँ से भी आप टाइपिंग कर रहे हो वो सब मटेरियल आप एक साइड कर दो और आप डेली जो क्वेश्चन पेपर आ रहे हैं टाइपिंग के, उन्हीं से प्रैक्टिस करो। 14 जुलाई से लेकर अब तक जितने भी टाइपिंग टेस्ट के पेपर हैं, आप उन्हीं को डेली प्रैक्टिस करो। गाइस, आप इस चीज़ को ध्यान से माइंड में सेट कर लेना कि आपको जो 14 जुलाई से टाइपिंग स्टार्ट हुई है और अब तक जितने भी टाइपिंग टेस्ट के पेपर हैं, सिर्फ वही टाइप करने हैं। तो डेली प्रैक्टिस करो। आप जितने भी आपको क्वेश्चन पेपर मिलते हैं टाइपिंग टेस्ट के कहीं भी सोशल मीडिया से, तो आप 2 या 3 या 4 जितनी बार भी आप उनको टाइप कर सकते हो, डेली के डेली टाइप करो। बिल्कुल भी गैप मत डालना इसमें। आप रीज़न क्या है कि आप सिर्फ क्वेश्चन पेपर ही प्रैक्टिस करो। गाइस, सबसे बड़ा रीज़न है कि वर्ड रिपीट हो रहे हैं। जब मैंने टेस्ट दिया था तो जो पिछले 2-3 दिन के क्वेश्चन पेपर थे, उनमें से बहुत सारे वर्ड मेरे पैराग्राफ में रिपीट हुए थे। कुछ कुछ लाइंस तो सेम वही होती है जो आपने टाइप करके ऑलरेडी प्रैक्टिस करके रखी होती है। सेकंड पॉइंट ये है कि आपको पता लगता है कि कितना लेवल इंक्रीज हो रहा है डे बाय डे। ये आपको तभी पता लगेगा अगर आप डेली प्रैक्टिस कर रहे हो क्वेश्चन पेपर को। और अगर आपने कोई बुक पकड़ी हुई है या आप कोई पीडीएफ प्रिंट आउट करवा के लेके आए हो और उसी को टाइप कर रहे हो, तो आपको लेवल का तो बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा। तो हमेशा याद रखें कि जब भी आप पेपर टाइप कर रहे हो तो विद टाइमर के साथ करें। गाइस, अगर बिना टाइमर के आपने प्रैक्टिस की तो आपकी प्रैक्टिस वेस्ट है। वहाँ पे आप हमेशा धोखा ही खाओगे। तो 10 मिनट का टाइमर लगाओ। जो डेली के डेली क्वेश्चन पेपर आ रहे हैं उनको टाइमर के साथ टाइप करो। इससे होगा क्या कि आपको जो वर्ड रिपीट हो रहे हैं डेली उनका भी पता चल जाएगा, आपको लेवल का पता चलेगा। गाइस, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है लेवल। डे बाय डे क्या चीज़ें ऐड हो रही है, ब्रैकेट ऐड हो रही है, सेमी कॉलन ऐड हो रहे हैं, अपोस्ट्रोफी एस ऐड हो रहा है, स्पेशल करेक्टर ऐड हो रहे हैं। ये आपको तभी पता चलेगा जब आप डेली जो क्वेश्चन पेपर अपलोड हो रहे हैं उनको प्रैक्टिस करोगे। सो आपको प्रैक्टिस करनी कहाँ है, बहुत सारे मैंने वीडियो देखे यूट्यूब पे, तो किसी ने आपको सजेस्ट नहीं किया होगा कि नोट पैड पे आप प्रैक्टिस करो। जब भी आपने प्रैक्टिस करनी है तो नोट पैड पे ही प्रैक्टिस करनी है, बाकी किसी भी प्लेटफॉर्म पे प्रैक्टिस नहीं करनी है। रीज़न ये है कि नोट पैड पे सबसे पहली बात तो मिस्टेक कभी हाईलाइट नहीं होती है। तो आपको जैसे आप एच पी एस एस सी में टाइपिंग करने जाते हो, वहाँ पे भी सेम सीनैरियो रहता है, वहाँ पे भी मिस्टेक हाईलाइट नहीं होती है। तो नोट पैड ही यूज़ करो, एक तो मिस्टेक हाईलाइट नहीं होगी, दूसरा ये होगा कि आपको पता चल जाएगा कि आपने कितने स्ट्रोक टाइप किए हैं। तो गाइस, जब भी आप घर पे प्रैक्टिस कर रहे हो तो नोट पैड यूज़ करो। ये आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देगा जब आप फाइनल टाइपिंग के लिए एच पी एस एस सी हमीरपुर जाओगे। तो गाइस, मैं बस आपको यही कहना चाहूँगा कि प्लीज़ जो भी मैंने बोला है कि सिर्फ और सिर्फ जो डेली के क्वेश्चन पेपर आ रहे हैं उनको प्रैक्टिस करो जितना आप कर सकते हो। आप अपडेटेड रहोगे, लेवल के साथ भी आपको वर्ड याद हो जाएंगे। और ये वर्ड्स जो हैं ये रिपीट हो रहे हैं, इवन दो लाइंस भी रिपीट हो जाती हैं, हाफ हाफ पैसेज भी बिल्कुल रिपीट हो जा रहा है। मान लो आज आपने 2 दिन पेपर टाइप किए, 2 दिन बाद आपका टाइपिंग पेपर है और आपको वो फिंगर्स पे सेट हो जाएंगे, कुछ वर्ड्स कुछ लाइन ऐसी होंगी, तो वहाँ पे आप स्पीड अच्छे से निकाल पाओगे और आपकी एक्यूरेसी भी मेंटेन रहेगी। तो गाइज, बस मैं यही कहना चाहूँगा कि चैनल नया है, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस। जल्दी नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा जिसमें आपके सारे डाउट होंगे बैक स्पेस से रिलेटेड, और भी बहुत सारे डाउट हैं टाइपिंग क्वेश्चन पेपर में आपको कहाँ कहाँ HPSSC वाले फंसा सकते हैं, एंड एक्सेट्रा एंड एक्सेट्रा। सो गाइस टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।